सो हेलो गाइज, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। गाइज रेडमी नोट 10 के अंदर MIUI 13 अपडेट आ चुका है। और गाइज अब आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप लोग के पास ये अपडेट आ चुका है तो आप लोगों को अपडेट करना चाहिए या फिर नहीं। दोस्तों मैं आपको कुछ इशू बताऊंगा जिसके बाद आप लोग अपने आप ही डिसाइड कर लेंगे कि आपको क्या करना है। तो गाइज यहाँ पर MIUI 13 अपडेट के अंदर कुछ ऐसे इशू है जिनको दोस्तों आप ज़रूर चेक कीजिए। और गाइज यहाँ पर आपको मैं फिर से एक्सप्लेन कर दूंगा कि आपको अपडेट करना चाहिए या फिर नहीं। तो गाइज यहाँ पर आपको देखिए क्या करना होगा। सबसे पहला दोस्तों इशू इसके अंदर यही है कि गाइज यहाँ पर इसका जो कैमरा है वो गाइज यहाँ पर थोड़ा बहुत लेग कर रहा है। दोस्तों मैं अभी तो ये लेग नहीं कर रहा है क्योंकि ये अभी भी मैंने इसको ऑन किया। थोड़ा बहुत दोस्तों और हीट हो जाता है या फिर गाइज थोड़ा बहुत ज़्यादा ही टेम्परेचर हो जाता है तो गाइज ये और यहाँ पर आपका कैमरा है वो लेग कर रहा है। उसके बाद गाइज नेक्स्ट यहाँ पर इसके अंदर इशू है जो कि दोस्तों आपको बता देता हूँ, डार्क मोड इनेबल होता है लेकिन गाइज ये कभी कभी वर्क नहीं करता है। जी गाइज डार्क मोड वर्क नहीं करता है, यानी कि डार्क मोड के अंदर आपका एप्लीकेशन है तो वो वर्क नहीं कर रहा होगा। यहाँ पर डार्क मोड नहीं होगा, वो दोस्तों सिंपल होगा लेकिन मोड ओपन डार्क मोड ओपन रहेगा। उसके बाद गए यहाँ पर नेक्स्ट इसके अंदर ये फीचर आने के बाद दोस्तों जो बैटरी ड्रेन की प्रॉब्लम वो भी दोस्तों बहुत सारे लोगों को बढ़ चुकी है, लेकिन गाइस मेरे फ़ोन के अंदर मुझे बिल्कुल नोटिस नहीं होती है। उसके बाद गए क्योंकि गाइस मैंने इसकी कुछ सेटिंग्स कर रखी है, आप दोस्तों वो चेक करनी तो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन दे रहा हूँ, जाकर जरूर चेक कर लीजिएगा। उसके बाद गए यहाँ पर नेक्स्ट आपको बता देता हूँ कि दोस्तों ये फीचर आने के बाद आपके फ़ोन के अंदर चार्जिंग टाइम बढ़ चुका होगा। जी गाइस चार्जिंग टाइम बहुत ज़्यादा हो चुका होगा। आपके फ़ोन के अंदर का ज़्यादा चार्जिंग टाइम लेगा, 1.5 घंटे के आसपास टाइम लेगा। यदि आपका फ़ोन और हीट है या फिर ज़्यादा हीट है तो आपका फ़ोन 2 से 2.5 घंटे भी टाइम ले सकता है। उसके बाद गए यहाँ पर इसके अंदर एक और नया फीचर्स जो कि दोस्तों फीचर्स है लेकिन गए इसको रिमूव कर दिया गया। जी हाँ गए रिमूव कर दिया गया बैटरी ऑप्टिमाइजेशन का ऑप्शन। यहाँ पर मैं जैसे ही सर्च करता हूँ तो मुझे दोस्तों बैटरी ऑप्टिमाइजेशन नहीं मिल रहा है। देखिए गाइज मैंने जैसे सर्च किया तो बैटरी ऑप्टिमाइजेशन का फीचर है वो रिमूव कर दिया। तो गाइज यहाँ पर इन्होंने ये फीचर्स कुछ रिमूव कर दिए। अभी गाइज यहाँ पर आप ये जो अपडेट कर लेते हैं, अपडेट करने के बाद आपका जो फिंगरप्रिंट है वो गाइज वेरी स्लो हो चुका है। जैसे मैंने फिंगर लगाया इतनी देर बाद देखिए फिंगर ऑन हो रहा है, यानी गाइज बहुत ज़्यादा स्लो हो चुका है फिंगरप्रिंट के अंदर। गाइज इन्होंने यहाँ पर देखिए मैं जैसे फिंगर लगा दिया, कुछ देर बाद जैसे फिंगर लगाया अभी गाइज यहाँ पर फिंगर देखिए कितनी देर बाद ये लॉक ओपन हो रहा है। तो गाइज ये फिंगरप्रिंट का इशू है जो कि दोस्तों हमें 13 अपडेट के बाद ही देखने को मिलेगा। उसके बाद गाइज यहाँ पर ये जो फ़ोन इसके अंदर बहुत सारे फीचर्स तो आए हैं, तो गाइज इन फीचर्स के कारण आपके फ़ोन के अंदर बैटरी ड्रेन हो रही है। उसके बाद गाइज यहाँ पर ये जो अपडेट करने के बाद आपके फ़ोन है वो दोस्तों आप बहुत ज़्यादा है, कुछ देर के बाद गाइज लेग प्रॉब्लम भी आपको फिक्स है। यहाँ पर दोस्तों लेग प्रॉब्लम भी आपको सामने देखने को मिलेगी। तो गाइज लेग भी ये फ़ोन MIUI 13 अपडेट के बाद होता है। उसके बाद गाइज यहाँ पर इसके अंदर बहुत सारे फीचर्स ऐड हुए जिस कारण से गाइज ये फ़ोन आपका ज़्यादा परमिशन ले रहा है, इस कारण दोस्तों लेग हो रहा है। तो गाइज ओवर हीटिंग का इशू जो कि दोस्तों आप लोग ऐसे सोच रहे थे और दोस्तों हम भी सोच रहे थे कि MIUI 13 के बाद आपका फ़ोन के अंदर ओवर हीटिंग कम हो जाएगा, लेकिन गाइज कम नहीं हुई है, ओवर हीटिंग उतनी ही है। तो गाइज यदि आप ओवर हीटिंग कारण MIUI 13 अपडेट करना चाहते हैं तो गाइज बिल्कुल मत कीजिए, क्योंकि गाइज ओवर हीटिंग बिल्कुल भी फिक्स इस अपडेट के अंदर हुई नहीं है। तो गैज ये कुछ इसका फीचर एक्सप्लेन जो दोस्तों मैंने आपको बोला है। अभी गैज हमें 13 अपडेट आपको करना चाहिए या फिर नहीं। तो गैज यदि आप सिक्योरिटी अपडेट करना चाहते हैं या फिर नए फीचर्स या फिर दोस्तों नए लोगो या फिर दोस्तों नए वर्जन के कारण करना चाहते हैं तो गैज आप इसको जरूर अपडेट कीजिए। यदि गैज आप एक बेटा टेस्टर की तरह यूज़ कर रहे हैं तो गैज आप इसको जरूर यूज़ कीजिए, लेकिन गैज यदि आप एक नॉर्मल यूजर की तरह यूज़ कर रहे हैं तो गैज अभी आप इसको अपडेट मत कीजिए। दोस्तों जल्दी आपको ये जो अपडेट है वो इन्हांस मिलेगा नए अपडेट के अंदर, उस टाइम गैज आप इसको अपडेट कर सकते हैं। अभी गैज आप लोग यदि चाहते हैं कि अपडेट करना है तो गैज आप अपडेट कर सकते हैं, आपको पब्लिकली रोल आउट होना शुरू हो चुका है। अभी गैज इसके बारे में कोई और जानकारी आएगी तो मैं आपको जरूर से बताऊंगा। आने वाले अपडेट के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए।